फाइनली फ्लिपकार्ट की फर्स्ट सेल में हमें Realme 2 मिल गया है और ये आज हमारे पास डिलीवर्ड भी हो गया है। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं हमारे पास क्या आया है। और ये इसकी कुछ इस टाइप से इसकी पैकेजिंग आएगी। तो पैकेजिंग काफ़ी स्मूथ की गई है। तो लेट्स अनबॉक्स इट। और ये है आपका Realme 2, जैसा कि आप देख सकते हैं। और इसके जो नीचे के स्पेसिफिकेशन दिए हैं, जो कि वैसे ये रिटेल यूनिट है, आपको मैं बता दूं ये फर्स्ट रिटेल यूनिट है, ये रिव्यू यूनिट नहीं है, ये रिटेल यूनिट है। और जिसकी प्राइसिंग कोड की गई है वो है 11,990 रुपये, बट आपको ये मिलेगा 10,990 रुपये में। तो 1,000 का प्राइस डिफरेंस आपको यही मिल जाता है। तो ये कुछ इस टाइप से इसकी अनबॉक्सिंग है। डब्बे के पीछे लिखा गया Realme 2 और जिसका जो कलर है ये डायमंड ब्लैक कलर है, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है। मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है। और जो इसकी रैम है वो आपके पास 4 GB है और जो इसकी इंटरनल मेमोरी होगी वो आपकी 64 GB होगी, 64 GB। बाकी इसमें थोड़ा यहाँ पे स्पेसिफिक कैमरे की बात की है तो कैमरे में 13 मेगापिक्सल है फ्रंट, और प्लस इसमें 2 मेगापिक्सल कैमरा भी है। फ्रंट का जो कैमरा है वो 8 मेगापिक्सल का होगा। जो इसकी डिस्प्ले होगी वो 6.2 इंच जैसे यहाँ पे कोड किया गया है। बाकी इसमें आपको एक बैटरी जो दी गई है वो आपको 4230 mAh की बैटरी की है, जो कि इस बार जो आपके रेडमी के स्मार्टफोन आते थे उससे भी ज़्यादा है। और जो बैटरी बैकअप होगा उनसे आपको थोड़ा सा बेटर मिलेगा। और इसमें जो चार्जर दिया गया है और इसके अलावा इसमें एक सेफ्टी गाइड है, सिम इजेक्टर टूल दिया गया है। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं और देखते हैं कुछ इस टाइप से ये बॉक्स आएगा आपके पास। तो जैसे कि आप देख सकते हैं इसके बॉक्स के सबसे टॉप पे आपके Realme लिखा गया है। तो आपको ये सोशल मीडिया के आइकन्स दिए गए हैं Realme के, आप यहाँ जैसे देखते हैं। इसके अलावा जो इसके जो सबसे टॉप पे है ये एक शायद एक केस है, ये एक TPU केस है जो कि एक ट्रांसपेरेंट केस है। और आप देख सकते हैं इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो Xiaomi के जो TPU केस आते हैं तो उससे थोड़ी बेटर है। इसके अलावा इसमें कुछ नहीं है। फाइनली हमारे पास इसके बाद फिर एक बॉक्स आ जाता है। तो इस साइड में रखते हैं। इसके अलावा देखते हैं हमारे पास और क्या क्या चीज़ आई है। इसके अलावा आपके पास ये एक केबल आएगी जिससे आप फ़ोन को चार्ज कर सकते हैं। और जो केबल है ये माइक्रो USB है, तो टाइप से नहीं मिला इस बार भी आपको। और ये आपका चार्जर है, काफ़ी हैवी है देखने में। और ये चार्जर है, इसकी जो आउटपुट दी गई है वो ये है 5 वोल्ट एक 2 एम्पेयर, और कोई फास्ट चार्जर नहीं है ये। और यहाँ पे ब्रांडिंग अगर आप देख सकते हैं, अगर आपको दिख रही होगी यहाँ पे, तो ये ओप्पो लिखा है। हाँ, जैसे कि आपको पता होगा कि ओप्पो ही जो उसका सब ब्रांड है Realme 2 है। तो ये इसका कुछ डिज़ाइन है। चलिए हम इसे पील करके देख लेते हैं। और जैसा कि देख सकते हैं दिखने में काफ़ी अच्छा लगा, काफ़ी प्रीमियम लुक, तो काफ़ी अच्छा प्रीमियम सा आ रहा है। और इसका जो Realme 2 ने इसके डिज़ाइन का बोला गया है वो डायमंड पैटर्न है। तो इसमें आप जैसे देख लेंगे अलग अलग डायमंड शाइन, ब्लैक कलर में काफ़ी अच्छा लग रहा है। प्रॉपरली ब्लैक कलर भी नहीं लग रहा है, हल्का सा ब्लूइश भी लग रहा है कहीं कहीं पे। अगर तो डायरेक्ट कलर में तो काफ़ी बेहतरीन लग रहा है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। और इसमें जो ये है ऊपर में शायद स्क्रीन प्रोटेक्टर पहले से लगा हुआ है। तो ऊपर की बात करें तो आपको एक नॉच दिख ही रहा होगा कि ऊपर नॉच दे रखा है। बैक साइड पर अगर देखें तो फिंगरप्रिंट है, जो कि पहले Realme 1 में नहीं था, तो इस बार Realme 2 में फिंगरप्रिंट मिल रहा है आपको। बाकी इसके कैमरे की बात करें तो जो इसका प्राइमरी कैमरा है वो 13 मेगापिक्सल का है। उसमें साथ में ही 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर भी दिया गया है, जो आपको थोड़ा बुके इफेक्ट में हेल्प करेगा। फ्रंट कैमरा की बात करें तो फ्रंट में 8 मेगापिक्सल का है। उसके बगल में ईयर पीस है। राइट हैंड साइड पर आपको पावर की मिल जाएगी। अगर बॉटम की बात की जाए तो बॉटम में आपको 3.5 mm जैक मिल जाएगा, माइक्रो USB मिल जाएगा, प्राइमरी माइक्रोफोन मिल जाएगा, और आपको यहाँ पे लाउड स्पीकर भी मिल जाएगा। बाकी लेफ्ट हैंड साइड में बात करी जाए तो लेफ्ट हैंड साइड में वॉल्यूम अप एंड डाउन की है, और यहाँ पे सिम इजेक्टर टूल है। चलिए इसको बूट करके देखते हैं। एक हैप्टिक फीडबैक दिया है Realme पावर्ड बाय एंड्रॉयड।
कलर ओएस की बात करें तो कलर ओएस बता रहा है आपको, ये कलर ओएस इसके अंदर, तो ये आपको काफ़ी अच्छा लग रहा है, लुक वाइज काफ़ी अच्छा लग रहा है। और अगर बात की जाए नोटिफिकेशन की, फिर कुछ इस टाइप से आपको नोटिफिकेशन दिखेगा और ये टिपिकली है। तो अबाउट फ़ोन में देखा जाए, अबाउट फ़ोन में देखा तो यहाँ पे डिवाइस का नाम लिखा हुआ है Realme 2। जो आपका एंड्रॉइड वर्जन आएगा वो आपका 8.1 आएगा और आपका जो कलर ओएस है 5.1 है। बाकी अभी 4 GB रैम है। इसमें आपकी 64 GB की इंटरनल मेमोरी है, जिसमें से आपको 50.3 GB की अप्रॉक्सीमेटली 50 GB आपको फ्री अवेलेबल मिल जाएगा यूज़ करने के लिए। बाकी जो आपका सिक्योरिटी पैच है इसमें 5 जुलाई का है 2018 का। तो इसका हाईलाइटिंग फीचर है जो इसका है वो आपको इस बार जो दिया गया है, 2 चीज़ें जो एक्स्ट्रा दी गई है सिक्योरिटी के लिए, वो आपको एक फ्रंट फेसिंग में जो आपको फेस आईडी मिल जाती है। सेकंड चीज़ इसमें आपको इस बार फिंगरप्रिंट स्कैनर भी दिया गया है। तो चलिए इसको सेट करते हैं और देखते हैं कितना फास्ट है। तो फिंगरप्रिंट सेंसर सेट कर दिया गया है, देखते हैं कितना फास्ट है। हाफ अ सेकेंड लेता है, ये थोड़ा सा टाइम लेता है अनलॉक होने में। चलिए अब इसकी फेस आईडी देख लेते हैं। तो ये भी काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्सिव है, फास्ट है। बट इसमें आपको एप्पल की तरह इसको स्वाइप करना पड़ेगा तभी आपका फ़ोन खुलेगा, जैसे आपको एप्पल में मिलता था। अनलॉक तो हो जा रहा है बट आपको इसको स्वाइप करना पड़ेगा एक बार, जैसे कि देख सकते हैं। अब इसमें हमने दोनों ही चीज़ सेट कर दी गई है। फिंगरप्रिंट स्कैनर भी सेट कर दिया गया है जो कि डिसेंट है। थोड़ी सी मुझे दिक्कत क्या आ रही है कि फिंगरप्रिंट कहाँ की साइड है, तो मैं कभी उसके अगल बगल में टच कर दे रहा हूँ, तो शायद यूज़ टू होने में थोड़ा टाइम लगेगा। और अगर फेस आईडी बात की जाए तो फेस आईडी भी फास्ट है। जैसे आप देख सकते हो नीचे की तरफ ये फेस पे आते ही ओपन हो जा रहा है, बट आपको स्वाइप करना पड़ेगा। चलिए बात करते हैं इसके कैमरे की। तो बाकी आपके पास इसमें टाइम लैप्स है, वीडियो है, फ़ोटो है, पोर्ट्रेट मोड भी दिया गया है, स्टिकर है। पोर्ट्रेट मोड की फ़ोटो क्लिक करके देखते हैं एक बार पोर्ट्रेट मोड में कैसी आती है। और ये एक नॉर्मल फ़ोटो लेके देखते हैं। ये नॉर्मल फ़ोटो है और यही उसका एक पोर्ट्रेट मोड है। कैमरे की क्वालिटी तो अच्छी लग रही है काफ़ी। इसमें आपको HDR भी दिया गया है और ये इसका फ्रंट फेसिंग कैमरा है। तो अब इसमें ब्यूटी मोड प्री अप्लाइड है। फ्रंट कैमरे में आपको पोर्ट्रेट मोड नहीं मिलता और इसमें आपको एक मोड और दिखा होगा जो AI है। AI फीचर आपके फ़ोटो को इन्हेंस करने में हेल्प करेगा। ये विदाउट AI है और ये फ़ोटो विद AI है। तो फ्रंट फेसिंग कैमरा भी डिसेंट है, बस ये कि ब्यूटिफिकेशन मूव आउट कर रहा है और फ़ोटो अच्छी है। इसमें बुके इफेक्ट नहीं मिलेगा आपको, ब्लर इफेक्ट, और फ्रंट फेसिंग कैमरे में आपको HDR भी नहीं मिलेगा। तो हमारे पास फाइनली दोनों कैमरे आ चुके हैं। तो ये दोनों कैमरे हमारे पास, ये है पोकोफोन Xiaomi की तरफ से और ये आपके पास Realme 2 है जो कि Oppo की तरफ से आया है। तो मेरे लेफ्ट हैंड साइड पे है पोकोफोन और मेरे राइट हैंड साइड में Realme 2। तो देखते हैं किसका फिंगरप्रिंट ज़्यादा फास्ट है।
तो डेफिनेटली यहाँ पे पोको फ़ोन आपका थोड़ा फास्ट है, तो डिफरेंस आपको दिख ही रहा होगा। अब चलिए फेस आईडी चेक कर लेते हैं दोनों की। इसमें जैसे कि देख सकते हैं पोको फ़ोन इसमें भी थोड़ा तेज़ है। फेस आईडी में भी पोको फ़ोन थोड़ा तेज़ है। इसके जो नीचे का अनलॉक जो बटन है आ रहा है, जो ये ताला आ रहा है, जो इसके नीचे के ताला आप इसको देख के पता लगा सकते हैं, क्योंकि इसकी स्क्रीन तो पूरी खुलती नहीं, आपको थोड़ा स्वाइप करना पड़ेगा। पोको फ़ोन के फास्ट होने का रीज़न ये भी है कि जो इसके ऊपर IR सेंसर दिया गया है, तो वो आपको थोड़ा तेज़ी से हेल्प करता है आपके फ़ोटो फेस को रिकग्नाइज़ करने में। हाफ अ सेकेंड का डिले लेता है यहाँ पे फुली अनलॉक होने में, जबकि पोको फ़ोन में सेम फेस आईडी खोलते ही लॉक हो जाता है और ये आपका जो नॉर्मल स्क्रीन पे आ जाता है। इस पर कोई ऐप ट्रे नहीं दे रखी है, तो इसी टाइप से आपको ये दिखेगा, डिफरेंस दिख सकता है। बाकी डिस्प्ले की क्वालिटी भी अच्छी दी गई है, कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। एक बार केस के साथ लगा के देख लेते कितना अच्छा दिखता है। तो ये फाइनली केस फिट हो गया, देख सकते हैं। बट आई थिंक जो इसका केस की जो क्वालिटी है वो Realme 2 का केस तो थोड़ा सा अच्छा क्वालिटी का लगता है एज़ कम्पेयर टू दिस। विदाउट केस देख लेते हैं एक बार फ़ोन को। Realme 2 में मुझे पता नहीं चल रहा है कि जो इसका फिंगरप्रिंट सेंसर है वो किधर के साइड है, तो थोड़ी दिक्कत आ रही है। जबकि इसमें थोड़ा मुझे आइडिया लग जाता है, पोको फ़ोन में मुझे आइडिया लग रहा है कि इसका फिंगरप्रिंट सेंसर किस साइड है। तो इस टाइप मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है। अगर आप यूज़ टू हो जाएंगे तो उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। बाकी आपके दोनों पोको फ़ोन है, आप नॉच दे सकते हैं दोनों का। ये आपका पोको फ़ोन है और ये आपका Realme 2 है। डेफिनेटली यहाँ पे जो लुक वाइज आपका Realme 2 ज़्यादा अच्छा लग रहा है, ज़्यादा प्रीमियम लग रहा है। बट दोनों ही पॉलीकार्बोनेट है, आपको मेटल नहीं मिलता। तो ये आपके पास Realme 2 और ये आपका पोको फ़ोन है। लेट मी शो यू सम सैंपल से बैकग्राउंड कैमरे की। तो ये आपकी पहली फोटो ली गई है जो कि नॉर्मल मोड में ली गई है, और अब एक और फोटो ली गई है जो इसके पोर्ट्रेट मोड में ली गई है। बैकग्राउंड कर दे सकते हैं। इसके अलावा फ्रंट फेसिंग कैमरे की बात की जाए तो जो फ्रंट फेसिंग कैमरा उसमें ब्यूटी मोड इनेबल रहता है। आपको ब्यूटी मोड डिसेबल करना पड़ेगा, तब जाके आपको पिक्चर क्वालिटी में थोड़ा डिफरेंस नजर आएगा। ये ब्यूटी मोड ऑन में है और जब भी फोटो देखेंगे आप वो ब्यूटी